आप भी मेरी तरह कम पैसे में किसी टॉय ट्रेन का एंजॉय लेना चाहते हैं? मैं बताता हूँ, सुनिए। सबसे पहले आप अपने यहाँ से ट्रेन पकड़कर आ जाइए चंडीगढ़। ट्रेन का टिकट ओनली 800 रुपए। चंडीगढ़ से 200 रुपए में शेयरिंग टैक्सी या बस करके आप आ जाइए कालका रेलवे स्टेशन। यहीं से आपको कालका टू शिमला के लिए टॉय ट्रेन मिल जाएगी। टॉय ट्रेन का प्राइस मात्र 200 से 300 रुपए है। टिकट लेकर आप अपनी जर्नी शुरू कीजिए। ये जर्नी करीबन 4 से 5 घंटे की रहेगी। ये टॉय ट्रेन 600 फीट की ऊंचाई से शुरू होकर 2500 फीट की ऊंचाई तक चलती है। रास्ते में पड़ने वाले 102 गुफाएं और 800 ब्रिज आपकी जर्नी को एंजॉयफुल और यादगार बनाएंगी और आप सुंदर व्यूज और हरी भरी वादियों का एंजॉय ले सकते हैं। ऐसे और ट्रैवल टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।